नमस्कार मित्रों, आप सभी कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। सर्दी का आगमन हो चुका है। आज मैं आपको एक ऐसी दवा के बारे में बताने जा रहा हूँ जो विंटर के मौसम में बहुत अधिक उपयोग में लाई जाती है। सर्दी के मौसम में सर्दी, जुकाम, खांसी होने पर इसका प्रयोग होता है। इस दवा का नाम जस्टिसिया आधा तोड़ा है। जस्टिसिया आधा तोड़ा एक होम्योपैथिक हर्बल मेडिसिन है। यह दवा बहुत ही सेफ एवं कारगर मेडिसिन है। सर्दी, जुकाम, खांसी होने पर लक्षणों अनुसार अपने निकटतम चिकित्सक की सलाह से इसका प्रयोग करें व स्वस्थ रहें। धन्यवाद।